टू स्टार ईवी इलेक्ट्रॉनिक्स पर आपका स्वागत है। आइए देखते हैं ये प्रॉब्लम कहाँ से शुरू हो रहा है मोटर का। ये पूरा वीडियो देखिएगा तब आप लोगों को पता चलेगा ये प्रॉब्लम कहाँ से आ रहा है। अब ये वीडियो फुल देखिएगा तभी आप लोगों को पता चलेगा कि एक मोटर का जब महिंद्रा ट्रियो प्लस का आप काम करना चाहते हैं तो फिर आपको ये पूरी वीडियो देखना है। अब ये देख लीजिएगा तो मोटर का काम आपका 100% हो जाएगा। इस वीडियो में पूरा देखिएगा वीडियो तो आप लोगों को पता चल जाएगा। अब इनका साउंड देखिए जो हमने बनाए हैं और ये पहले वाला साउंड देखिए। ये जो साउंड है एकदम से आवाज़ देखिए, इतना आवाज़ हो रहा है कि गाड़ी में लगाने के बाद ये चला नहीं पा रहे हैं। ये आपका आसाम से आए हैं, कस्टमर की बात जो है आपको सुनाएंगे। ये बहुत जगह घूमे हैं, इतना आवाज़ है कि ज़्यादा चला भी नहीं पा रहे हैं। फिर भी आप लोगों को दिखाने के लिए ये चला के दिखा रहे हैं कि आवाज़ देखिए इसका। फिर भी हमने थोड़ा सा आवाज़ जो है इसका कम कर दिए हैं। खड़ा हो पाना मुश्किल है एकदम से। अब देखिए खोल के दिखा रहे हैं आपको। ये ऊपर का है बैरिंग, इसका भी ख़राब है, देख सकते हैं थोड़ा अटक अटक के चल रहा है ये ऊपर वाला जो गियर है। और इससे खोले कैसे वो भी आपको दिखा रहे हैं। देखिए यहाँ से खोलने के बाद आपको ये पोलर यूज करना है, इस तरीके से लगा हुआ होता है। ये अंदर देख लीजिए। इसको खोलने के लिए आपको इस साइड यहाँ से पोलर लगा के इसको जो है निकालना है पहले बैरिंग को, तभी ये निकलेगा। कि ये उस तरफ नहीं निकलेगा और इस तरफ खींचिएगा अंदर साइड तो फिर वो बैरिंग की वजह से ये भी नहीं जाए चलेगा वो, देख सकते हैं। और यहाँ पे हाथोड़ी मार के जो है इसे थोड़ा सा क्रैक कर दिए हैं। ये बैरिंग पूरा सेट चेंज करना पड़ेगा। खोलना तो है इसे, पहले तो आप इसी तरीके से निकालने के बाद इसमें एक पोलर यूज कीजिएगा ताकि ये बैरिंग निकल जाए। ज़्यादा ठोकिएगा मत। ये हथौड़ी से ठोक ठोक के जो है इसे पहले निकाले हैं। ये इनका कहना है कि हमने लगभग 10 मिस्त्री को दिखाए हैं, सब ने खोले चेक किए हैं, कुछ हो नहीं पाए हैं। ये हमने पूरा खोल लिए हैं, ये देख सकते हैं। इसका स्क्रू जो है वो भी पूरा नहीं है इसके अंदर। ये कई जगह दिखाए हैं और एक एक करके स्क्रू भी इसका हटा दिए हैं, यानी फेंक दिए हैं या कहीं गुम हो गए हैं। ये ध्यान में रखिएगा, इसका जो सामान है वही आपको चाहिए। थोड़ा सा आपको पता नहीं चल रहा है, फिर भी ये हमें समझ में आ रहा है कि ये बैरिंग भी ख़राब है, बहुत सारा लॉक भी है। क्या करें, अभी जो है दूर से आए हैं, हमने सुबह सुबह काम चालू किए हैं और इनको ट्रेन भी पकड़ना है। सी मौसर लगा हुआ होता है, इस तरीके का लॉक अंदर लगा हुआ होता है बैरिंग के पास। ये हमने पूरा खोल लिया है, अब इसे नया डालना है। ये देखिए इसका अंदर साइड, ये आपका जो पूरा प्लेट देख रहे हैं ना, ये बैरिंग के साथ पूरा ये आप निकालिएगा तो नहीं निकलेगा, क्योंकि ये अंदर लॉक और एक लॉक लगा हुआ है बैरिंग के साथ बॉडी में। पहले ई रिक्शा का जो आपका बैरिंग
आप पूरा सैप निकाल सकते हैं। और इसमें भी वही है, पूरा आपको रोटर के साथ इसको निकालना है, सब कुछ खोलना है इसका, नहीं तो ये पूरा नहीं निकलेगा। इसका अंदर का भी बेरिंग ख़राब है। खोलते समय ध्यान रखिएगा हथौड़ी से कभी इसे जो है कहीं पे चोट मत लगाइएगा, तो बेरिंग डालने से ये दोबारा से आवाज़ हो सकता है। ये पूरा हमने खोल लिए हैं। अब आपको पूरा सेट लगा के दिखाएंगे एक एक करके। अब इसे खोलने के लिए पहले तो आगे की साइड, ये देखिए ये बेरिंग की साइड देखिए, यहाँ पे हथौड़ी से मार मार के जो है इस जगह को ख़राब करती है। हमने तो ये अच्छे से निकाले हैं, और आवाज़ तो आप लोग देखे हैं, बहुत आवाज़ कर रहा है। अब इसे खोलेंगे, इस नट को खोलेंगे। ये लिंक की दो साइड दो लगा हुआ है देखिए, और यहाँ पे और एक है इस साइड, और नीचे साइड देखिए दो 10 नंबर टी लगा के आप खोल सकते हैं। इस साइड खोलने के बाद पीछे के साइड भी ये हमने इनकोडर सेंसर पहले निकाल लिए हैं। ये देखिए कितना गंदा हुआ है अंदर। पहले तो ये पीछे वाला कवर निकालना है, उसके बाद ये दूसरा वाला, यहाँ पर भी नट लगा हुआ है, इसे भी खोलना है। तो फर्स्ट में जो ढकना है देख सकते हैं, जो पीछे साइड है पहले उसे खोलना है, ये वाला इस तरीके से। और हम जो है इसे रिमूवर यूज कर रहे हैं, ताकि ये जो वाटरप्रूफ पहले से किया हुआ है वो नरम हो जाएगा और ये अपने आप निकल आएगा। ये देखिए खोल लिए हैं और कॉइल एकदम से फ्रेश है। और कस्टमर का कहना है कि एकदम ये साल भर ही हुआ है, तो देख के ही पता चल रहा है। पर कुछ मिस्त्री लोगों ने और कस्टमर के गाड़ी चलाने की वजह से भी ये ख़राब हुआ है, क्योंकि टाइम टू टाइम इन्होंने जो है ऑयल चेंज नहीं किए हैं, गियर ऑयल जो होता है, इसकी वजह से ये ख़राब हुआ है। खोले हैं कई लोग, देख ही सकते हैं, इसका सब कुछ देख के पता चल रहा है कि बहुत बार हथौड़ी से इधर उधर ठोके हैं। अब पूरा सामान निकाल लिए हैं, ये देखिए रखा हुआ है, ये पूरा निकाल लिए हैं। उसके बाद ये पूरा सामान है, जो गरारी है ऊपर का उसका भी काम करना है। बहुत टाइम लगा दोस्तों, और ऑयल और ग्रीस हाथ में लगाने के बाद जो है आपको पूरा वीडियो नहीं दिखा पाए हैं, वीडियो बना नहीं पाए हैं। अब इसे पूरा सेट कर दिए हैं। अब ये जो एक्स्ट्रा जो चीज़ें हैं उसको निकालना है। पहले इस तरफ डाल दिए हैं, एलेंकी लगा के इसे टाइट करना है। मोटर का रिपेयरिंग अगर आप लोगों को सीखना है तो फिर आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। और आपको बता दे रहे हैं कि हमारा जो शॉप है ये एकदम से कंपनी से जुड़ा भी हुआ है। चलो ये इसे टेस्ट करके देखते हैं क्या मिलेगा। अब देखिए भाई साहब, इसका साउंड देखिए, बेहतरीन साउंड है। इसकी भी बढ़िया है, और एकदम से साउंड नहीं है, पहले का साउंड और इस साउंड नहीं है।
कस्टमर का कुछ कहना है। कहाँ से आए हैं आप लोग? मेरा आसाम থেকে অসমৰ পৰা আহিছোঁ আমি। अच्छा, काम कैसा लगा आपको? हुआ है काम आपका? কামটো বহুত ভাল লাগছে, কাৰণ আমাৰ যিটো এই মটৰ এইটো কমচে কম মই 5টা-6টা জেগাত লৈ আহিছিলোঁ, কিন্তু কামটো কৰিব পৰা নাই। আজি এতিয়া আহি ফালে মাত্ৰ 2 ঘণ্টাত কামটো কমপ্লিট হৈ গ'ল। গতিকে বেছি জেগা ঘূৰিব নালাগে। যদি আপোনালোকে এনেকুৱা মটৰৰ সমস্যাত পৰি আছে, তেতিয়াহ'লে এতিয়া আহক, মাত্ৰ 2 ঘণ্টা বহক, কাম হৈ যাব। বহুত সুন্দৰ মানে কামটো কৰি ফালে মোৰ বহুত ভাল লাগিছে। अच्छा, आप आसामी भाषा से बोले हैं ना, तो आप आसाम के लोग आना चाहते हैं तो उनको लिए कुछ मैसेज दीजिए अपनी भाषा से। মই এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ আমাৰ অসমৰ মানুহৰ কাৰণে, যে আপোনাৰ যদি কিবা সমস্যা হৈছে, মই অসমৰ মানুহৰ কাৰণে এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ, যদি আপোনাৰ গাড়ীৰ কিবা প্ৰব্লেম হৈ আছে, 10 দিন, 15 দিন, 20 দিন বহি থাকিব নালাগে। মাত্ৰ 2 ঘণ্টা কাৰণে এতিয়া আহক, আহি পেলাই আপোনালোকে কাম কৰি লৈ যাওক। আপোনাৰ গাড়ীটো বহি নাথাকে, 100% কাম ইয়াত হৈ যাব। धन्यवाद आपको। तो भाई साहब का बात सुने आप लोग, तो आसाम से आए हैं और इनका काम हो गए हैं, बहुत खुश है। और दूर से कोई आना चाहते हैं तो बेफिक्र होकर आप लोग आ सकते हैं। और पहले जो आप लोगों को दिखाए थे कि इसमें बहुत तेज़ आवाज़ हो रहा था, कई दिनों से घूम रहा है ये लोग, कई जगह पे दिखाए हैं, तो इनका काम बन गया है, चला के भी दिखाए आप लोगों को।